बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट सामुद्रिक झड़ गैब्रिएल तांडव 250 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन जरूरीकालीन परिस्थिति जारी हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग सतर्क सूचना घर बाहर मना आहरी भयंकर हो बात्या गैब्रिएल आउपटे राज्य में पुणी बढ़ शीत दिन में तताइब राति थराइब शीत। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपन देखुछंती आजिर ताजा खबर तेबे आकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआई वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे न्यूजीलैंड रे समुद्र झड़ गैब्रिएल तांडव आरंभ होइछे झड़ जोगु अधिक विनाश हेबार आशंका रहिछे एही कारणरू न्यूजीलैंड सरकार एक जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा करिसेंती। तेबे न्यूजीलैंड इतिहास रे यह तृतीय थर पाई जातीय जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा कर जाइछे। 2019 रे ख्रीस्ट चर्च रो आतंकवादी आक्रमण पर एवं 2020 रे कोरोना महामारी सबरे अनेक दुईटी जरूरीकालीन परिस्थिति लागू कर जाइछे। तेबे गैब्रिएल झड़ जोगु एठारे अनेक फुट उच्च जुआर देखा जाउछे लगातार प्रबल वर्षा हेउछे एपर्यंत 600 रु अधिक विमान उड़ाण बातिल कर जाइछे। बात्या जोगु देशर उत्तर अंचल में 250 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबा आरंभ करिछे। तेबे आज सकाळे ऑकलैंड शहर में पवन बेग घंटाप्रति 110 किलोमीटर थिला। उत्तर अंचल में प्राय 40,000 घरे विद्युत जोगाण बंद हो जाइछे। एही झड़ जोगु बन्या और भूस्खलन हेबार आशंका सृष्टि होइछे। तेबे प्रबल वर्षा जोगु बहु घर पानी रे बुड़ी रहितवा स्थानीय मीडिया कहिछे। आउपटे राज्य में पुणी बढ़िबो शीत पुणी आहरी 4 दिन थराइब शीत दिन में तताइब राति थराइब शीत। पानीपाग विभाग सतर्क सूचना घर बाहर मना वृद्ध शिशु सावधान।